स्टूडेंट्स एक और वीडियो में आपके साथ हाज़िर हैं और आज की जो वीडियो है वो है ऑनलाइन फीस पेमेंट के हवाले से के जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी की फीस हैं वो आपने किस किस तरह से जमा करवा सकते हैं सबसे जो तो यहां ने ऑनलाइन पेमेंट्स आप किस तरह कर सकते हैं इसमें मुख्तफ जो ऑनलाइन पेमेंट्स के मेथड हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं तो जो मोबाइल के ऊपर वॉलेट्स बनते हैं उसमें इजी पैसा है आप इजी पैसा से वर्चुअल की फ़ीस पे कर सकते हैं और क्या तरीक़ाकार है वो मैं आपको इस वीडियो में समझाता हूँ और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और अगर चीज़ें अच्छी लगें तो कमेंट्स भी करें लाइक भी करें और दूसरे स्टूडेंट के साथ लाजमी शेयर करें ताकि हर किसी का काम आसान हो जाए तो फीस पेमेंट करने के लिए हमारे हमें चाहिए होता है एक चलाना आईडी सबसे पहले अगर आप अपना एल ओपन करेंगे और एल ओपन करने के बाद आप जाएंगे अपना अकाउंट बुक में और अकाउंट बुक के अंदर आपकी जो फीस हैं वो इस तरह शो हो रही हैं चाहे आपका फर्स्ट सेमेस्टर है या जो भी सेमेस्टर है और आपका जो अकाउंट बुक है वो इसी तरह ही होता है अब आपने जो फीस पे करनी है इस सेमेस्टर की आपको पता है पहले भी बताया जा चुका है कि 25 मई उसकी लास्ट डेट है तो और यहाँ पे एक चलान आई डी शो हो रहा है मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे चलान नंबर है उसके बाद उसकी इंस्टॉलमेंट है उसके बाद फीस है उस वाचर के ऊपर कितनी फीस है पेड है या अनपेड है वो यहाँ पे जीरो शो हो रहा है मतलब है कि अभी अनपेड है और फिर यहाँ पे बैलेंस बनता जाता है कि जो ऊपर से कोई अगर बकाया जाते हैं वो यहाँ पे जमा होते जाते हैं ड्यू डेट यहाँ पे लिखी होती है और उसका स्टेटस जो है ना वो अभी अनपेड है अगर आप ऊपर देखें तो फीसस जो पे जिस डेट को की गई है वहाँ पे डेट भी आ जाती है और स्टेटस भी आ जाता है कि वह फीस इस डेट को पे की गई है और जो ना पे की गई हो उसके साथ अनपेड आता रहता है और उसके सामने मुख्तलफ जो बटन्स हैं जैसे ये प्रिंट का बटन है ये ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए है ये ऑनलाइन पेमेंट्स से मुराद एस बी एल यू बी एल की जो ऑनलाइन आप कार्ड इस्तेमाल करते हैं उसके ज़रिए पेमेंट्स का तरीका कार है और इससे क्या होता है कि आपने जो वोचर पेड किया है बैंक में तो यहाँ पे आप उसको अपलोड भी कर सकते हैं अब आ जाए ज़रा पेमेंट की तरफ हमने ये वाला वॉचर पे करना है और हमने इसको करना है इजी पैसा से ठीक है एक तो ये कि हम सबसे पहले ये जो चलान आईडी है इसको नोट कर लेंगे हम इसको नोट पैड के अंदर नोट कर लेते हैं और फिर मैं इसको आ, इजी पैसा से पे करके दिखाऊंगा कि किस तरह पे की जाती है चलान आईडी को हमने यहाँ से कॉपी कर लिया आप इसको आ, अगर आपके पास अपना अकाउंट ना हो तो आप इसको नोट करके कॉपी पेंसिल के ऊपर कागज़ के ऊपर जाके किसी भी इजी पैसा शॉप से पे करवा सकते हैं इसको चलान आईडी कहा जाता है ठीक है ये जो नंबर है ये आपका चलान आईडी है आप आ जाएँ कि इसके सामने अगर आपने पे करनी हो ऑनलाइन यानी कि आपने अपने घर बैठ के एच कार्ड से यू कार्ड से पेमेंट करनी है या क्रेडिट कार्ड से करनी है तो फिर आप क्या करेंगे कि यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक करेंगे और जो लोग पेमेंट्स करते हैं ऑनलाइन उनके लिए ये मसला नहीं होता उनको ये सारा प्रोसेस पता होता है यहाँ पे आपने अपना डाटा एंटर करना है कि जिसके नाम पे फीस आप पे कर रहे हैं यानी स्टूडेंट का नाम होगा हो उसका लास्ट नेम होगा उसका ई होगा कंट्री क्या है पाकिस्तान है एड्रेस हल्का थोड़ा सा लिख दें ठीक है उसके बाद सिटी लिख दें फ़ोन नंबर लिख दें और यहाँ पर जब आप सबमिट करेंगे उसके बाद में आपको थोड़ा सा ना यहाँ पे ऐड एक डाटा लिख देता हूँ ठीक है ये सारा फर्जी मैंने लिख दिया है और जब हम इसको सबमिट करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा ठीक है ये कंफर्मेशन और यहाँ से इसको रीड करेंगे पेमेंट कंफर्मेशन है कि इस बंदे की तरफ से जो पेमेंट्स आप की जो रसीद बनेगी उसके ऊपर ये सारा डाटा आ जाएगा कंफर्म करेंगे तो ये पेज ओपन होगा यहाँ पे आपने अपना कार्ड की डिटेल देनी होती है यहाँ पे देखेंगे फ़ीस शो हो रही सात हज़ार पाँच और आपके पास वीज़ा कार्ड है या मास्टर कार्ड है वो आपने यहाँ से सेलेक्ट करना है उसके बाद कार्ड नंबर आपके पास तकरीबन सिक्सटीन डिजिट का कार्ड नंबर होता है और कार्ड के ऊपर ये एक्सपायरी डेट भी होती है उसका महीना और उसका साल और उसके बाद सी बी एन नंबर होता है कार्ड के दूसरी तरफ तो ये एक सीक्रेट कार्ड नंबर होता है इसलिए आपने ये किसी के साथ ये वाले नंबर या ये वाले किसी के साथ भी शो नहीं करने और जब आप ये सारा कुछ लिख के पे करेंगे तो फिर एक ओ टी पी कोड आएगा आपके पास वो का मैं अब मज़ीद यहाँ पर इस कोई भी कार्ड की एंट्री नहीं कर रहा तो जो पेमेंट्स करते हैं ऑनलाइन के लिए तो ये कोई मसला नहीं है और ओ कोड आएगा वो यहाँ पर आप इंटर करेंगे तो आपकी पेमेंट कन्फर्म हो जाएगी और यूनिवर्सिटी के अकाउंट में पे हो जाएगी आप थोड़ी देर के बाद वापस आ चेक कर सकते हैं अपने एल में वो फ़ीस वहाँ पे पे हो चुकी होगी अब आ जाए ज़रा आपने अगर इसको करना है इजी पैसा से तो ईजी पैसा से क्या करना है सिंपली जैसे मैंने बताया कि हम सात हज़ार पचास रुपये को हमने पे करना है हमने ये चलान आई डी वन सिक्स फोर एट नाइन सेवन जीरो थ्री हमने नोट कर लिया है 1648973, ठीक है ये याद रखिएगा अब दो चीजें कि इजी पैसा अकाउंट बनता किसके ऊपर एक तो टेलीनोर नंबर के ऊपर भी बन सकता है जैज के नंबर के ऊपर भी आपका इजी पैसा अकाउंट बन सकता है और इसके अलावा आपका इजी पैसा अकाउंट जोम के नंबर के ऊपर भी बन सकता है आप खुद भी अपना अकाउंट बना के फ़ीसस ये पे कर सकते हैं तो अब बाकी जो है वो मैं आपको अकाउंट के ऊपर जो वीडियो है मोबाइल के ऊपर अपना अकाउंट ओपन करके फिर उसके अंदर ये फीस पे करके आपको बताता हूँ कि बाकी फीस जो है वो आपने ऐप से इसी पैसा से किस तरह पे करनी है चलते हैं बाकी वीडियो की तरफ जो अब मोबाइल के ऊपर होगी इतनी सी देर लगती है इजी पैसा से पे करने में और ऑनलाइन पे करने में अब आपकी मर्ज़ी है कि चलान प्रिंट करवाएं और जाके बैंक में लाइन में लगें या इजी पैसा ऐप बनाएं उसके अंदर आप अपना बैलेंस करवाएं तो और उसके बाद फीस पे कर दें तो ये सिंपल सा तरीका था उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी और लास्ट में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर कोई मसला हो तो फिर लाजमी शेयर करें ताकि उसके ऊपर मजीद वीडियो बनाकर आपकी रहनमई की जा सके मिलते हैं इन नेक्स्ट वीडियो में अब आ, मैं आपको इजी पैसा से फ़ीस पे करके दिखाता हूँ तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपके अपने मोबाइल में इजी पैसा अकाउंट बना हुआ हो जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं इजी पैसा ऐप है मेरे पास इसको सबसे पहले लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के लिए जो भी उसका पासवर्ड होता है उसको आप लगा के ये थम ऑपरेशन है या जितना भी है आपने उसको लॉगिन करना है तो ये लॉगिन हो गया उसके बाद आपने यहाँ पे आना है जो लिखा हुआ है यहाँ पे सेलेक्ट आल सी आल यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और इसके बाद आपने थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे बिल पेमेंट्स के अंदर छः सात ऑप्शन हैं वहाँ पे एजुकेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है ये एजुकेशन लिखा हुआ है और कैप बनी हुई है इसके बाद ऊपर ऑप्शन आ रहे हैं सेलेक्ट इंस्टीट्यूशन आल आ रहा है स्कूल आ रहा है यूनिवर्सिटीज़ आ रही हैं और अदर्स और बोर्ड आ रहे हैं हमने क्या करना है यूनिवर्सिटी को क्लिक करना है और फिर नीचे स्क्रॉल करना है बिल्कुल लास्ट में ये अल्फाबेटिकल इसकी ऑर्डर्स हैं और बिल्कुल आ, सेकंड लास्ट जो है वो वर्चअल यूनिवर्सिटी है उसको क्लिक करेंगे अब यहाँ पे जो मैंने आपको चलान आईडी बताया था

शो हो जाती है जैसे कि आप देखेंगे कि फीस भी सात हज़ार पाँच पचास रुपए थी और वहाँ पे अब नाम भी आ रहा है ठीक है स्टूडेंट का नाम कन्फर्म हो जाता है अगर इसमें से सिंगल डिजिट भी आगे पीछे हो जाए तो फिर नाम भी गलत आ जाता है और फ़ीस भी किसी और की शो हो जाएगी अब तो आपने सिंपल क्या करना है कि आपने यहाँ पे पे नो करना है पे नो करेंगे तो ये फ़ीस पे हो जाएगी और एक जो है रसीप्ट उसकी जनरेट हो जाएगी जिसको आप सेव भी कर सकते हैं और इसके बाद जब आप चेक करेंगे और देखें आपके नंबर के ऊपर एक मैसेज भी आ जाता है कि आपकी फ़ीस पे हो चुकी है अगर आप किसी से पे करवाएँ तो आपने ये रसीद या नंबर जो है ना मैसेज आता है नंबर के ऊपर वो लाजमी अपने पास महफूज रखना है ताकि आपको अगर बाद में वेरीफाई करना पड़े तो आपके पास हो जाए ऐसे ही किसी को तो पैसे दे के नहीं आ जाना के ये इस नंबर के ऊपर फीस पे कर दीजिएगा फीस पेमेंट्स की कन जो कंफर्मेशन है वो आपके ज़िम्मे है इस तरह आप इजी पैसा से फ़ीस अपनी पे कर सकते हैं सिंपली और इसके बाद यहाँ से इसको आप बंद कर देंगे और आपकी फ़ीस पेमेंट हो जाएगी इसके बाद अगर मजीद आप करना चाहें तो फिर आपने क्या करना है कि दोबारा से बता देता हूँ यहाँ पे इजी पैसा ऐप ओपन है और यहाँ पे आप